अगर इज्जत बचानी है तो रिचार्ज पे उतने ही पैसे कर दो जितने थे। हेलो सर, मैं फेटल कंपनी की तरफ से। तो मुंह भर के पैसे मिल रहा है, अब नाइट पर क्यों नहीं आ रहा है? सर पहले तो तुम मुझे ये बताओ, सिम हमारी कंपनी की है? तेजी कंपनी भाड़ू सिम जुल्फिकार की है। अरे तो उसने किसी कंपनी से ली होगी। लियो, वो तो कह रहा आधार कार्ड से ली। अच्छा ये बताओ कितने नेटवर्क आ रहे हैं? 5 डंडे आ रहे हैं। और क्या मोबाइल के बाहर निकालेगा? 5 ही तो डंडे होते हैं। फिर आवाज कट कट के क्यों आ रही है? तो सर देखिए, सामने वाले के नेटवर्क खराब होंगे। तुझे बहुत पता, मैं सामने वाले के घर में बैठा हूँ, इसके तो फुल आ रहा है। अरे मेरा मतलब है जिससे तुम बात करते हो उसके नेटवर्क खराब होंगे। तो मैं किसी ने गलत बताया, उस बेचारे के तो दोनों गुर्दे खराब है। सर मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ ले, तुम किसी और कंपनी की सिम ले लो, मुझे छोड़ दो। फिर तुम क्या बेचोगे? मैं बेचूंगा फुकने।